Good morning, students. Welcome back to the class. We are studying the lesson integer. In the last class, we studied about the properties of addition. What we have studied? Properties of addition. Properties of addition. Correct. In which we have studied the first property. What is the first property of addition? First property of addition is closure property. Which one is first? First property is closure property. Okay, what is closure property? Closure property is when you add two integers, the resultant is also an integer. When you add the resultant sum is also an integer. जब हम दो integers को add करते हैं, तो जो हमारा answer आता है, वो भी integer होता है. ये होती है हमारी first property, that is closure property. Now we have to step. We go for the next property, that is commutative property. ग्रुपिंग की जाती है, मतलब
उनका ग्रुप किया जाता है कुछ अलग अलग टाइप के, मतलब थ्री टाइप्स के ग्रुप से, तीन ग्रुप से अलग अलग आप उनको एक जगह ग्रुपिंग करोगे तीनों ग्रुप्स को, तो उनका जो एक नया ग्रुप बनेगा उसको बोलते हैं एसोसिएशन। हम लोग ऐसे बहुत सारे एसोसिएशन के नाम होते हैं, वहीं से ये वर्ड एसोसिएशन है, उसका मीनिंग भी सेम है। जब हम लोग ग्रुपिंग करते हैं बट ग्रुपिंग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स में करते हैं, ठीक है। अभी आपको मैं इसके एग्जाम्पल्स दे रही हूँ, देन आपको समझेगा कि मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ। सेम एग्जाम्पल लेते हैं फोर वाला, फोर प्लस सिक्स प्लस माइनस टू, आपको यू हैव टू एड थ्री नंबर्स, थ्री इंटीजर्स, दैट इज फोर सिक्स माइनस टू, यू हैव टू एड फोर सिक्स एंड माइनस टू, इफ यू एड देम व्हाट विल बी योर आंसर, ओके। देन यू कैन एड देम इन अ थ्री डिफरेंट वेज, यू कैन एड देम इन अ थ्री डिफरेंट वेज। व्हाट आर दैट थ्री डिफरेंट वेज? फर्स्ट वन इज यू एड फोर प्लस सिक्स एंड देन प्लस माइनस टू, पहले फोर और सिक्स को ऐड कर लो, फिर जो आंसर आएगा उसमें प्लस करो माइनस, ठीक है। सेकेंड टाइप इज आप इसको कैसे ऐड कर सकते हो, फोर प्लस माइनस टू प्लस सिक्स, दैट मीन्स पहले फोर और माइनस टू को ऐड कर दो, जो आंसर आएगा उसको सिक्स से प्लस करो, ठीक है। एंड द थर्ड वन इज, व्हाट इज थर्ड वन, फोर प्लस सिक्स प्लस माइनस टू, दैट मीन्स पहले सिक्स प्लस माइनस टू को ऐड कर दो एंड जो आंसर आएगा उसमें फोर प्लस करो। यू कैन चेक द आंसर्स ऑफ ऑल ऑफ देम, यू कैन चेक द आंसर्स ऑफ ऑल ऑफ देम, द आंसर इज सेम, दैट मीन्स फोर प्लस सिक्स, व्हाट इज फोर प्लस सिक्स, फोर प्लस सिक्स इज इक्वल्स टू टेन, टेन प्लस माइनस टू, ओके। टेन हम क्या करेंगे, माइनस टू का प्लस। When we studied about the cases, there are two cases, when both the integers are positive, when both the integers are negative, and when one integer is positive and one integer is negative. In this case, one integer is positive and one integer is negative, that means we have to subtract the smaller number from the greater number, that is 10 minus 2. What is 10 minus 2? It is 8, and you have to place the symbol of greater number. Here the greater number is 10, that means you have to place the symbol of, okay. Now, in this case, 4 plus minus 2, one integer is positive and one integer is negative. That means you subtract them. Okay, that means 4 minus 2 is 2. But you have to place the symbol of greater number, that is 4, that means plus. And then plus 6. Each bracket can answer as 2. And you have plus 6 bracket, that is 8. Okay, then 4. फर्स्ट वी हैव टू सॉल्व द ब्रैकेट, जो हम लोग का सॉल्यूशंस होते हैं उसमें सबसे फर्स्ट ब्रैकेट को सॉल्व करना होता है, इसलिए इस ब्रैकेट को पहले सॉल्व करेंगे ना कि फोर को, ठीक है। तो ये फोर प्लस, व्हाट इज सिक्स प्लस माइनस टू, वन इज पॉजिटिव एंड वन इज नेगेटिव इंटीजर, दैट मींस यू हैव टू सबट्रैक्ट टू फ्रॉम सिक्स, दैट इज सिक्स माइनस टू, दैट इज फोर, ओके। एंड फोर प्लस फोर इज इक्वल्स टू एट, दिस इज योर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव property, what is associative property? In adding integers, if the grouping is changed, when you add the integers, if your grouping is changed, that will not affect your answer, okay. When you perform the addition, if you change the grouping of integers, that will not affect your answer, or at all the times the answer remain same. This is your third property, okay. Now we learn the fourth property. What is fourth property? Fourth property is two multiply. Okay, fourth property is additive identity. Okay, fourth property is additive identity. Additive identity. Okay, what is additive identity? Identity means unique, one. जिसका वैल्यू वन होता है, दैट मीन इफ यू एड एनी इंटीजर विद देम इट्स वैल्यू डजंट चेंज। आपको ये बताना है कि आप सपोज आपको मैंने बोला कि आपको टू नंबर्स प्लस करने, ठीक है, यू हैव टू एड दी टू नंबर्स, बट आफ्टर एडिंग
सपोज यू आर कैन एड सम नंबर हियर, 5 प्लस समथिंग, आपको कुछ तो भी करना है 5 प्लस समथिंग, बट आपका आंसर 5 है. दैट मींस यू हैव टू ऐड टू इंटीजर्स बट योर आंसर विल नॉट चेंज द इंटीजर इज ऑब्वियसली. आप यहाँ कौन सा नंबर लिखोगे, अगर आपको 5 प्लस, यहाँ आप ऐसा कौन सा नंबर लिखोगे कि आपका आंसर अगेन 5 ही आना चाहिए, दैट मीन्स आपका आंसर चेंज नहीं होना चाहिए. यस, यहाँ पे आएगा 0. दैट मीन्स हम किसी भी नंबर को में अगर 0 प्लस करते हैं, व्हेन वी ऐड 0 इन एनी इंटीजर द सम ऑफ बोथ ऑफ देम इज सेम. दैट मीन्स जो इंटीजर हमने 0 के साथ लिया है वही हमेशा आपके आंसर में आएगा, चाहे वो पॉजिटिव इंटीजर हो या निगेटिव. दैट इज योर एडिटिव आइडेंटिटी. एडिटिव आइडेंटिटी मतलब जब हम किसी नंबर में उस नंबर को ऐड करते हैं, दैट मीन्स उस एडिटिव आइडेंटिटी को ऐड करते हैं, तो हमें वापस वही इंटीजर मिलता है. जैसे कि हम 5 में 0 ऐड करते हैं तो 5 ही मिलता है, माइनस 4 में 0 ऐड करोगे अगेन आपको माइनस 4 ही मिलेगा. दैट मीन्स दिस 0 इज योर एडिटिव आइडेंटिटी. एडिटिव आइडेंटिटी मतलब उसकी वजह से आपका वैल्यू चेंज नहीं होता है. ठीक है, दैट मीन्स 0 इज योर एडिटिव आइडेंटिटी. ओके, फिफ्थ वन इज एडिटिव इनवर्स. ओके, योर फिफ्थ प्रॉपर्टी इज एडिटिव इनवर्स. व्हाट इज एडिटिव इनवर्स? यू नो अबाउट द एडिटिव इनवर्स. व्हाट इज एडिटिव इनवर्स? अगर मैं आपको बोल रही हूँ कि आपको मैंने बोला है इंटीजर 4, योर इंटीजर इज 4, व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ 4? व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ 4? 4 का एडिटिव इनवर्स कुछ नहीं होता, जो पॉजिटिव है उसको निगेटिव कर दो, जो निगेटिव है उसको पॉजिटिव कर दो. ठीक है, दैट मीन्स 4 का एडिटिव इनवर्स, व्हाट इज एडिटिव इनवर्स ऑफ 4 प्लस 4, दैट इज माइनस 4. एंड व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ माइनस 5? व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ माइनस 5? यस, द एडिटिव इनवर्स ऑफ माइनस 5 इज प्लस 5. ओके, दैट मीन्स पॉजिटिव इंटीजर का एडिटिव इनवर्स निगेटिव इंटीजर होता है, निगेटिव इंटीजर का एडिटिव इनवर्स पॉजिटिव इंटीजर. बट व्हाट अबाउट 0? व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ 0? व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ 0? चलिए, व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ 0? देयर इज नो एडिटिव इनवर्स ऑफ 0. द एडिटिव इनवर्स ऑफ 0 इज 0 इटसेल्फ. दैट मींस 0 का एडिटिव इनवर्स 0 होता है. अगर 0 को छोड़ के आप किसी भी इंटीजर को लेते हो तो पॉजिटिव इंटीजर का एडिटिव इनवर्स निगेटिव इंटीजर होता है, निगेटिव इंटीजर का एडिटिव इनवर्स पॉजिटिव इंटीजर होता है. ठीक है, आपने कितनी प्रॉपर्टीज पढ़ी है? 5. एक चीज और कि आपको इन्हीं 5 प्रॉपर्टीज पे सारे एक्सरसाइज के बेस्ड क्वेश्चंस है, आपको उनको उसी तरीके से मतलब सॉल्व करना है. बट इसके पहले मैं आपको कुछ सॉल्व एग्जांपल्स बता दूंगी. ठीक है, लेट मी रिवाइज द ऑल द 5 प्रॉपर्टीज. व्हाट आर दिस 5 प्रॉपर्टी? फर्स्ट प्रॉपर्टी इज योर क्लोजर प्रॉपर्टी. व्हाट इज क्लोजर प्रॉपर्टी? व्हेन यू ऐड टू इंटीजर्स द रिजल्टेंट सम इज आल्सो एन इंटीजर. जब आप दो इंटीजर्स को ऐड करते हैं आपका रिजल्टेंट भी एक इंटीजर ही होता है. दिस इज योर फर्स्ट प्रॉपर्टी. व्हाट इज सेकंड प्रॉपर्टी? सेकंड प्रॉपर्टी इज योर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. ओके, सेकंड प्रॉपर्टी इज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. व्हाट इज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी? द ऑर्डर ऑफ द इंटीजर डज नॉट इफेक्ट योर आंसर. दैट मीन्स इफ यू ऐड 4 प्लस 6 और 6 प्लस 4, इन बोथ द केसेस योर आंसर विल रिमेन सेम. सपोज आपको दिया होगा 4 प्लस 6 इज इक्वल टू 6 प्लस, यहाँ पर ब्लैंक है, क्या लिखोगे आप? 4 प्लस 6 का अपोजिट इज द, ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है, 6 प्लस, यहाँ क्या आएगा? व्हाट कम हियर? 4. ओके, नाउ थर्ड वन इज एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या होती है? दैट मीन्स यू कैन चेंज द ग्रुपिंग ऑफ योर इंटीजर्स, इट विल नॉट इफेक्ट योर आंसर. ओके, एंड फोर्थ वन इज एडिटिव आइडेंटिटी. व्हाट इज एडिटिव आइडेंटिटी? व्हिच नंबर इज एडिटिव आइडेंटिटी? 0. 0 इज योर एडिटिव आइडेंटिटी, बिकॉज व्हेन यू ऐड 0 इन एनी नंबर इट विल नॉट इफेक्ट योर आंसर. एंड फोर्थ वन इज एडिटिव इनवर्स. फिफ्थ वन इज एडिटिव इनवर्स. व्हाट इज एडिटिव इनवर्स? व्हेन यू, दैट मीन्स योर एडिटिव इनवर्स ऑफ पॉजिटिव इंटीजर इज नेगेटिव इंटीजर, एंड नेगेटिव इंटीजर का एडिटिव इनवर्स पॉजिटिव इंटीजर होता है. एंड 0 का एडिटिव इनवर्स को नंबर इटसेल्फ 0 ही होता है. दिस इज योर फिफ्थ प्रॉपर्टी. ओके, फॉर टुडेज लेक्चर इट इज इट. वी विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. ओके, बाय.